हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इंडियन रेलवे अनाउंस किया बड़ा में मतलब कल से दिल्ली एंड इंडिया का कुछ स्टेशन का अंदर कुछ स्पेशल ट्रेन का परिसेवा चालू होगा। ट्रेन कौन सा स्टेशन से छोड़ के कौन सा स्टेशन तक जाएगा, बीच में कौन सा स्टेशन में रुकेगा, ट्रेन का फुल टाइम टेबल क्या है, आप लोग किधर से टिकट बुकिंग कीजिएगा, कब से टिकट बुकिंग चालू होगा, सारी डिटेल्स मेरा इस वीडियो से हम बताने की कोशिश किया। प्लीज़ मेरा वीडियो एंड तक देखिए। अच्छा लगने से लाइक एंड सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए। 15 पेयर स्पेशल एसी ट्रेन चालू होगा दिल्ली डिब्रूगढ़ के बीच में, दिल्ली अगरतला के बीच में, दिल्ली हावड़ा बीच में, दिल्ली पटना, दिल्ली बिलासपुर, दिल्ली रांची, दिल्ली भुवनेश्वर, दिल्ली सिकंदराबाद, दिल्ली बेंगलुरु, दिल्ली चेन्नई, दिल्ली त्रिवेंद्रम, दिल्ली मडगांव, दिल्ली मुंबई सेंट्रल, दिल्ली अहमदाबाद, दिल्ली जम्मू तवाई का अंदर। स्पेशल ट्रेन का फेयर राजधानी ट्रेन का फेयर का इक्विवेलेंट होगा। एसी 3 टायर कोच में 52 पैसेंजर अलाउ होगा, एसी 2 टायर कोच में 48 पैसेंजर अलाउ होगा। स्पेशल ट्रेन का टिकट IRCTC वेबसाइट एंड IRCTC मोबाइल एप्लीकेशन का माध्यम से आप लोग बुक कर सकते हैं मंडे शाम को 4 बजे का बाद से। इस लिस्ट से आप लोग ट्रेन नंबर, ट्रेन का डिपार्चर स्टेशन, ट्रेन का अराइवल स्टेशन, ट्रेन का फ्रीक्वेंसी, कौन कौन स्टॉपेज में रुकेगा एंड ट्रेन कितना बजे कौन स्टेशन से छोड़ेगा, मेरा ये लिस्ट आप लोग डाउनलोड भी कर सकता है। मेरा वीडियो अच्छा लगने से प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।